को पता लगाने में विजुअल और ऑडियो सिग्नल के जरिए लोगों को अलर्ट करता है, जिसका मेन मकसद लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने का वक्त देना और फायर डिपार्टमेंट को खबर करना है। फायर अलार्म कंट्रोल पैनल, जिसको कि शॉर्टकट में बोलते हैं हम लोग FACP, यानी फायर अलार्म कंट्रोल पैनल, यह सिस्टम का दिमाग है। सारे डिटेक्टर इसी से जुड़े होते हैं। जब भी कोई सेंसर एक्टिवेट होता है, पैनल को सिग्नल मिलता है, वह एक अलार्म बजा देता है। डिटेक्टर्स के वो डिवाइसेस हैं जो आग के सेंस करती हैं, जैसे कि स्मोक डिटेक्टर जो धुएं को पहचानते हैं, हीट डिटेक्टर जो अचानक बढ़ते टेम्परेचर को महसूस करता है, मल्टी सेंसर एक डिटेक्टर या तो सिर्फ स्मोक डिटेक्टर पर स्मोक को पहचानता है या सिर्फ हीट को, लेकिन मल्टी सेंसर इन दोनों को पहचानता है। ओके, जैसे हीट भी या आपका स्मोक भी या दोनों हुआ तो दोनों को डिटेक्ट कर लेगा। और एक होता है आपका बीम डिटेक्टर, चौथा है बीम डिटेक्टर, जो है कि आम स्मोक डिटेक्टर छोटे कैमरे के लिए होते हैं, लेकिन जहाँ छत ऊपर ऊंची हो, जैसे गोदाम, सिनेमा हॉल या मॉल, वहाँ बीम डिटेक्टर लगाए जाते हैं, जिसमें एक तरफ से रोशनी की किरण निकलती है, दूसरी तरफ जाती है। इसका काम करने का बहुत दिलचस्प है। जैसे कि ट्रांसमीटर और रिसीवर, इनमें एक तरफ से इंफ्रारेड लाइट छोड़ी जाती है। जब आग लगती है और धुआं ऊपर उठता है तो वह इस रोशनी के बीम के रास्ते में आ जाता है, तो उसी टाइम अलार्म एक्टिव हो जाता है। ठीक है। और मैनुअल कॉल पॉइंट, आपने दीवारों पर ब्रेक ग्लास वाले लाल बॉक्स देखे होंगे। अगर कोई इंसान खुद आग देख ले, वह उसे दबाकर अलार्म बजा सकता है। जैसे कि आपका जो मैनुअल कॉल पॉइंट होता है, उसको आप पुल कर सकते हो, उसमें एक ब्रेक गिलास होता है, उसको दबाने वाला सिस्टम होता है। मैनुअल कॉल पॉइंट कई तरह का होता है। ठीक है। फायर अलार्म सिस्टम में सायरन, हूटर और स्ट्रोब लाइट शामिल होता है, जो शोर मचा लोगों को अलर्ट करता है। स्ट्रोब होता है उसमें लाइट ऐसे जलता है। एक होता है आपका हूटर, वो साउंड करता है। सायरन भी होता है, तो इसको आपको मतलब बजा के आपको सबको अलर्ट करता है। और जो फायर अलार्म सिस्टम में होता है पावर सप्लाई, जिसमें प्राइमरी बिजली के साथ एक छोटी बैटरी बैकअप भी होती है, ताकि लाइट कटने पर भी सिस्टम काम करता रहे। फायर अलार्म सिस्टम के टाइप, ज़रूरत और बिल्डिंग के साइज़ के हिसाब से सिस्टम अलग अलग होते हैं। जैसे कि आपका एक होता है कन्वेंशनल फायर अलार्म सिस्टम। यह पुराने और छोटे सिस्टम होते हैं, जिसमें बिल्डिंग के जोन में बांटा जाता है। अगर आग लगती है तो पैनल यह तो बता देगा किस जोन में है। ठीक है। जैसे मान लो कि आपका 3 फ्लोर है, 3 फ्लोर में आपका इसे 3 जोन में बांट दिए हैं, तो जैसे एक फ्लोर, 2 जोन दूसरी फ्लोर, 3 जोन तीसरी फ्लोर, तो आपको ओनली जोन बताइए, से 1 जोन से आया मैं, यानी एक फ्लोर से आया। अब उसमें एक फ्लोर में आपका 5, 6, 7, 8 रूम रहेगा, तो ये नहीं बताएगा कौन से रूम से आपका फायर हुआ है, कौन से रूम से आग लगा है, ये नहीं बताएगा, ओनली जोन बता देगा। ठीक है। तो जो एक दूसरा होता है एड्रेसेबल फायर अलार्म पैनल, यह मॉडल और एडवांस सिस्टम है, जिसमें हर डिटेक्टर का अपना एक यूनिक एड्रेस या नाम होता है। अगर 10वीं मंजिल के रूम में 405 में धुआं उठता है, जैसे कि आपका 1 से लेकर 10 फ्लोर तक है, तो उसमें हर एक रूम का अलग अलग आप उसमें एड्रेस दे सकते हैं। जैसे मान लो कि रूम नंबर 405 है, 406 है, तो 10वें फ्लोर पे अगर 405 में धुआं उठता है, तो कंट्रोल में पैनल में सटीक लोकेशन दिख कर आती है। यह बड़े होटल और ऑफिसों के लिए बेहतरीन है। यह काम कैसे करता है? तो फायर अलार्म सिस्टम का वार्निंग प्रोसेस बहुत सिंपल मगर असरदार है। डिटेक्टर हवा में धुएं के कणों को बढ़ती गर्मी को सेंस करती है, और सेंसर तुरंत कंट्रोल पैनल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल भेजता है। पैनल सायरन बजा देता है और इमरजेंसी लाइट ऑन कर देता है। ठीक है। ऑटोमेटिक आपका इमरजेंसी से कनेक्शन रहता है, तो आपका जो इमरजेंसी लाइट, एग्जिट लाइट होता है, एग्जिट लाइट तो खैर मेंटेन लाइट होता है, और इमरजेंसी लाइट नॉन मेंटेन होता है। तो जब आपका अलार्म एक्टिव होता है तो ऑटोमेटिक इमरजेंसी लाइट भी ऑन हो जाता है। ठीक है। कई डिवाइस सिस्टम में यह पैनल खुद ब खुद लिफ्ट को ग्राउंड फ्लोर पे रोक देता है। इसमें भी आपका प्रोग्रामिंग किया रहता है, जब भी फायर होता है तो उस टाइम में आपका लिफ्ट
ग्राउंड फ्लोर पे मतलब रुक जाता है। जैसे ठीक है, जैसे मान लो कि फर्स्ट फ्लोर पे अलार्म आया तो फर्स्ट फ्लोर से आपका ग्राउंड फ्लोर में आ जाएगा, तो ऐसे करके हो जाता है। फायर अलार्म सिस्टम के फ़ायदे बहुत होते हैं, जैसे कि आग के फैलने से पहले ही पता चल जाता है। जब आप सो रहे होते हैं और ऑफिस बंद है तभी यह रखवाली करता है। जिसमें इमारतें से अच्छा फायर सिस्टम होता है, जिन इमारतों में अच्छा फायर सिस्टम होता है इनका इंश्योरेंस प्रीमियर अक्सर काम करता है, जिसे सीसीटीवी और एक्सेस कंट्रोल सिस्टम के साथ भी जोड़ा जाता है। सिर्फ सिस्टम लगवाना काफ़ी नहीं है, इसकी देखभाल भी ज़रूरी होता है। अ, हर महीने में कम से कम 1-2 बार अलार्म टेस्ट करना चाहिए, उसको बजा कर चेक करना चाहिए कि हाँ काम कर रहा नहीं कर रहा है, ठीक है। और बैटरियों को वक्त से पहले बदल दें ताकि इमरजेंसी में धोखा ना दें, ठीक है। उसमें आपका बैटरी होता है, उसका चेक करना चाहिए कितना वोल्टेज आ रहा है। 12 वोल्टेज आ रहा तो ठीक है, अगर 11 वोल्टेज हो गया, 11 से 12 से कम हो गया तो उसको आपको चेंज कर देना चाहिए, ताकि मान लो कि रियल टाइम में वो काम करे, ठीक है। डिटेक्टर को धूल जमने से वो फॉल्स अलार्म देने लगता है। जैसे कि आपका डिटेक्टर में आपका कोई डस्ट वस्ट घुस जाता है तो आपको फॉल्स अलार्म आता है, तो उसको मतलब डस्ट घुस जाएगा तो आपको उसको थोड़ा क्लीन कर देना चाहिए, सफाई कर देना चाहिए, ठीक है। उसको हमेशा सफाई रखना चाहिए। वैसे भी आपका वो पैनल में उसका आपका डर्टी दिखा देता है कि हाँ डर्टी आया है, तो आपको उसको सफाई रखना चाहिए, ठीक है। आज के वक्त में फायर अलार्म सिस्टम कोई लग्जरी नहीं है, बल्कि एक ज़रूरत है। यह न केवल प्रॉपर्टी को बचाता है बल्कि इंसानी जान और माल की हिफाजत की गारंटी देता है। चाहे घर हो या वर्क प्लेस, एक सही फायर अलार्म सिस्टम लगाना समझदारी की सबसे बड़ा कदम है, ठीक है। तो ये था आपका फायर अलार्म सिस्टम के बारे में, और इसके बारे में कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए, कोशिश करूँगा वीडियो बनाने के लिए। ओके, थैंक यू।